कबूतर और तोता मिलकर एक आम का पौधा लगाते हैं। एक दिन कबूतर पानी देता है, अगले दिन तोता। दोनों की मेहनत से पौधा बड़ा होकर पेड़ बन जाता है और उसमें मीठे आम लगते हैं। फिर तोता और कबूतर मजे से आम खाते हैं और अपने घर चले जाते हैं। तभी एक बड़ा बंदर वहां आता है और पेड़ को जड़ से उखाड़ देता है। जब कबूतर और तोता लौटते हैं तो गिरा हुआ पेड़ को देखकर दुखी हो जाते हैं और रोने लगते हैं।